हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आज हम करने जा रहे हैं Beehive क्लास 9 चैप्टर 6 माई चाइल्डहुड। आज हम इस चैप्टर के मेन थीम, मैसेज और इसकी थोड़ा एक समरी पढ़ेंगे। तो चलिए बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं। तो हम पहले पढ़ेंगे थीम ऑफ द स्टोरी। द थीम ऑफ माई चाइल्डहुड इज़ that our life is shaped by our experiences and the people around us. कलाम्स अब्दुल कलाम्स यानी APJ अब्दुल कलाम की स्टोरी है ये। तो वो यहाँ पे उनका सिक्योर्ड चाइल्डहुड, इंस्पायरिंग पेरेंट्स, सपोर्टिव फ्रेंड्स एंड ऑनेस्ट टीचर्स instilled great values in him that gave him wings of fire. ये मेनली क्या है, इस थीम है इसमें कि माई चाइल्डहुड में कि जो अब्दुल कलाम का चाइल्डहुड है वो बताया गया है इसके अंदर। तो इसमें मतलब APJ अब्दुल कलाम जी का पूरा मतलब बर्थ बताया गया है, कहाँ पे वो पैदा हुए थे, और उसका जो उनकी बायोग्राफी है विंग्स ऑफ फायर, उसमें उसके से एक एक्सट्रैक्ट लिया गया है जहाँ पे उनने अपना चाइल्डहुड बताया था। तो ऑटोबायोग्राफी में से उससे ये एक एक्सट्रैक्ट है। तो चलो पढ़ना शुरू करते हैं। पहले इसका मैसेज। तो इसका मैसेज क्या है? मैसेज ऑफ द स्टोरी माई चाइल्डहुड। Okay, my childhood gives the message that tolerance, acceptance, broad-mindedness, and brotherhood are essential for all-round growth. In order to reform social systems that are infected by prejudices of caste and status, one must be ready to confront obstacles without losing one's cool. Mutual trust and ease of communication help resolve all the hindrances. Okay, तो इधर मतलब बताया गया है कि जो माइल्ड चाइल्डहुड है इसमें हमें एग्जांपल दिया गया है कि अगर हमें हमारे अंदर टॉलरेंस हो, मतलब कि क्षमता हो, किसी चीज़ को सहन करने की क्षमता हो, एक्सेप्टेंस हो, हम एक्सेप्ट कर सकें किसी बात को, ब्रॉड माइंड हो हम, और हमारे ब्रदरहुड हो, मतलब हमारे सबका साथ हो हमारे साथ, तो हमारी ग्रोथ में बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। और इसी से मतलब बहुत कुछ हो जाता है। ये बहुत एक एसेंशियल चीज़ बताई गई है इस चैप्टर से, हमें ये सीख मिलती है। तो अब हम आगे पढ़ेंगे। अब हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में कौन कौन कैरेक्टर्स हैं। तो इस चैप्टर में मेन कैरेक्टर है हमारे APJ अब्दुल कलाम पेरेंट्स, APJ अब्दुल कलाम और शिवा सुब्रमण्य अय्यर। शिवा सुब्रमण्य अय्यर हैं उनके टीचर APJ अब्दुल कलाम के। तो अभी हम समरी पढ़ने वाले हैं। ओके, समरी। इन द चैप्टर प्रोफेसर APJ अब्दुल कलाम टेल अस अबाउट हिज चाइल्डहुड। ही वाज बोर्न इन द टाउन ऑफ रामेश्वरम। इस चैप्टर में क्या बताया जा रहा है कि जो प्रोफेसर APJ अब्दुल कलाम है वो हमें अपने चाइल्डहुड के बारे में बताते हैं। वो कहाँ पे पैदा हुए थे? वो पैदा हुए थे एक रामेश्वरम के टाउन में। His father's name was Jainulabdin and his mother's name was Ashyama. Kalam's father was neither educated nor rich. जो यहाँ पे क्या बताया गया है, उनके पापा का नाम है जैनुलब्दीन और उनकी मम्मा का नाम है ऐशियम्मा। तो जो कलाम के पापा थे वो ना तो पढ़े लिखे थे, ना वो बहुत ज़्यादा पैसे वाले थे। Yet he was wise and generous. तो कलाम के पेरेंट्स ना ही रिच थे अब्दुल कलाम जी के, और ना ही वो पढ़े लिखे थे। Yet he was wise and generous, मतलब वो फिर भी बुद्धिमान और समझदार थे। His mother was also very kind. उनकी मदर बहुत ज़्यादा भोली थी, नेक इंसान थी। A number of outsiders daily ate with their family. वो तो यहाँ पे बताया गया है कि वो अपने से ज़्यादा तो बाहर वालों को खिला देती थी। अब्दुल कलाम हैड 3 brothers and 1 sister. They lived in their ancestral house in the Mosque Street. In Rameshwaram. It was large pakka house. His father avoided all luxuries. वो जो रहते थे वो एक एंसेस्ट्रल हाउस में रहते थे, मतलब उनके पुश्तैनी घर था, उसमें पहले उनके पापा वगैरह रहते थे, वो ही घर में वो रहते थे रामेश्वरम के अंदर। और जो वो एक बहुत ज़्यादा बड़ा पक्का घर था,
मतलब कच्चा घर नहीं था, पक्का घर था वो। और उनके पापा हमें हर एक जो लग्जरीज होती हैं जैसे सोफ़ा, टीवी, ये सब उनके पापा कहते थे कि ये सब अवॉइड करनी चाहिए एक बच्चे को। हाउएवर द हाउस हैड ऑल द थिंग्स ऑफ डेली नेसेसिटीज़। हालांकि उस घर के अंदर जो भी चीज़ें डेली यूज़ में चाहिए होती थी वो थी। तो आगे क्या है, अब्दुल कलाम वॉज 8 years old व्हेन द सेकेंड वर्ल्ड वॉर ब्रोक आउट। मतलब जब अब्दुल कलाम 8 years के थे सिर्फ, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गई थी। सडनली देयर वॉज अ ग्रेट डिमांड फॉर tamarind seeds. He would collect those seeds and sell them in the market. He got one आना about 6 पैसे for a day's collection. यहाँ पे क्या बताया जाता है, अब्दुल कलाम जब 8 साल के थे तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो गई थी। तो उसमें क्या होता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिमांड आ जाती है टैमरिंड सीड्स की। तो वो क्या करते हैं, वो उनको कलेक्ट करते हैं, पूरे दिन मिलके कलेक्ट करते हैं उनको, और उसके बाद उनको बेच देते थे एक आने के बदले में, यानी 6 पैसे के बदले में। इट वॉज गुड अमाउंट इन दोज डेज। उस टाइम में ये बहुत ज़्यादा अच्छी अमाउंट थी। तो हिज कदन शमसुद्दीन डिस्ट्रीब्यूटेड पेपर्स इन रामेश्वरम। यहाँ पे क्या बताया गया, उनका जो कज़न था शमसुद्दीन, वो पेपर्स डिस्ट्रीब्यूट करते थे, यानी न्यूज़पेपर्स। ही नीडेड ए हेल्पिंग हैंड एंड एम्प्लॉयड अब्दुल कलाम। उनको एक कोई हेल्पर चाहिए था अपने, जो उनकी हेल्प कर सके। तो उनने अब्दुल कलाम को अपनी कंपनी में एम्प्लॉयड कर दिया, मतलब उनको एक जॉब दे दी अपने साथ, मतलब उनको रख लिया। कलाम स्टिल रिमेंबर्स द प्राइड दैट ही फेल्ट ऑन अर्निंग हिज ओन मनी फॉर द फर्स्ट टाइम। अब्दुल कलाम को अभी भी उस बात पे गर्व है जब उनने बस पहली बार अपने खुद के अर्निंग करी थी, अपने खुद के पैसे कमाए थे। Abdul Kalam was greatly influenced by his parents. He learned honestly and self-discipline from his father. He inherited he inherited he inherited goodness and kindness from his mother. He had 3 close friends in his childhood. तो यहाँ पे क्या बताया गया, अब्दुल कलाम बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड होते अपने पेरेंट्स से। उनने अपने पेरेंट्स से ऑनेस्टी एंड सेल्फ डिसिप्लिन सीखा था। ही इनहेरिटेड गुडनेस एंड काइंडनेस फ्रॉम हिज मदर। उन्हें अपनी मम्मा से अच्छाई और नरमता सीखी थी। उनके तीन बचपन के बहुत ज़्यादा करीबी दोस्त थे। वो थे रामांधा शास्त्री और अरविंदन और शिवा प्रकाशम। ये थे वो तीन दोस्त जो उनके बहुत ज़्यादा करीबी दोस्त थे। All these boys belong to orthodox religious differences among themselves. मतलब उनके बीच में ऑर्थोडॉक्स रिलीजियस डिफरेंसेस थे। तो ड्यूरिंग द एनुअल श्री सीतारामा कल्याणम ceremony, Kalam's family arranged boats for carrying idols of Lord. At bedtime, his father and grandmother Ramayana. तो यहाँ पे क्या बताया जाता है कि जब वो सारे लोग ऑर्थोडॉक्स, मतलब कोई किसी रिलीजन का था, कोई किसी दूसरे रिलीजन का था, तो उनका एक दोस्त जो था वो मतलब मुस्लिम भी था। तो अब्दुल कलाम जब उनके ग्रैंडमदर और उनके जो फादर थे वे उनको रामायणा भी पढ़ाया करते थे, और प्रॉफिट मोहम्मद की भी किताब पढ़ाई जाती थी उनको। और जब एनुअल श्री सीतारमन कल्याणम सेरेमनी चल रही थी तो उस टाइम कलाम की फैमिली ने बोट्स का इंतज़ाम किया था आइडल्स को ले जाने के लिए। तो वंस व्हेन अब्दुल कलाम वॉज इन द 5th standard, a new teacher came. Abdul Kalam was sitting with his close friend Ramandha Sastri in the first row. The new teacher could not tolerate a Muslim boy sitting with a human priest's son, called Abdul Kalam, to sit on the back bench. Both Abdul Kalam and Ramandha Sastri became sad later. Shastri's father rebuked the teacher and he realized his mistakes. तो यहाँ पे क्या होता है, जो अब्दुल कलाम होते हैं वो होते हैं मुस्लिम फैमिली के।
तो जब अब्दुल कलाम 5th स्टैंडर्ड में थे और जब उनको जो एक नया टीचर आया तो उस नए टीचर ने क्या देखा कि जो जो दोनों फ्रेंड्स थे रामानंदा शास्त्री और अब्दुल कलाम, वे दोनों फर्स्ट रो में बैठे हुए थे, एक साथ बैठे हुए थे। तो टीचर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। क्यों गुस्सा आया? क्योंकि उसको लगा कि एक मुस्लिम लड़का एक हिंदू प्रीस्ट के सन से कैसे बैठा। तो उसने क्या किया, उसने अब्दुल कलाम को कहा कि तुम पीछे जाके बैठ जाओ बैक बेंच पे। और अब्दुल कलाम और रामानंद शास्त्री को बहुत ज़्यादा मतलब उनको दुख हुआ। बाद में शास्त्री के जो फादर थे उनने उस टीचर को डांटा, तो उस टीचर को अपनी गलती रियलाइज़ हो गई। तो उसके बाद क्या होता है, अब्दुल कलाम साइंस टीचर शिवा सुब्रमण्य अय्यर। अब्दुल कलाम के जो साइंस टीचर होते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, was Brahmi caste Brahmin, but he did not Kalam to his house for a meal. Ayyer's wife was very conservative. She refused to serve a Muslim boy in her kitchen, but Ayyer served Abdul Kalam with his own hand and sat down beside him to eat his meal. After meals, his teacher invited him again for dinner. The next teacher's house the next week. His and served him food with her own belief in social and religious barriers. One day he invited Abdul Week. When Kalam went to his wife, took him inside her kitchen hands. यहाँ पे क्या बताया गया है, जो अब्दुल कलाम की साइंस टीचर थी शिव सुब्रमण्य अय्यर, साइंस के टीचर थे, वो एक ब्राह्मी कास्ट के ब्राह्मण थे। तो अब वहाँ पे क्या होता है, वो ब्राह्मी कास्ट के ब्राह्मण होते हैं। तो अब्दुल कलाम को अपने खाने के लिए बुलाते हैं। तो जो उनकी वाइफ होती है शिव सुब्रमण्य अय्यर की, वो मना कर देते हैं कि वो एक मुस्लिम लड़के को अपनी रसोई घर से खाना नहीं देगी। मगर जो शिव सुब्रमण्य अय्यर होते हैं, वो उनको कलाम को अपने खुद के हाथों से खाना खिलाते हैं, उनको बिठाते हैं और खाना खिलाते हैं। खाने के बाद वो उनको फिर से डिनर के लिए इनवाइट करते हैं। और फिर वो अब टीचर के घर जब जाते हैं तो उनकी खुद की जो वाइफ होती है वो भी उनको खाना खिलाती है बिना किसी रिलीजियस बैरियर्स के। मतलब जो जैसे अब्दुल कलाम मुस्लिम फैमिली के थे, तो वो लोग ये सोच रहे थे कि हम एक मुस्लिम को अपने घर से खाना नहीं खिला सकते। वो उनकी वाइफ खुद उसको अपने किचन में लेके जाती है और वहाँ से उसको खाना खिलाती है। Then the Second World War was over and India's freedom was imminent. The whole country was filled with a mood of joy. Abdul Kalam asked his father's permission to go and study at Ramanthapuram. His father gladly allowed him to go. तो इधर क्या होता है, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर होती है वो ख़त्म हो जाती है और इसी के साथ अब्दुल कलाम और ये सब मतलब फ्रीडम मिल जाती है इंडिया को। तो उनको बहुत खुशी होती है। तो जो पूरा देश था उसको बहुत ज़्यादा मतलब खुशी हो रही होती है। तो उस टाइम अब्दुल कलाम अपने पापा से पूछते हैं कि क्या मैं जाके रामानंथपुरम में पढ़ाई कर सकता हूँ। तो उनके पापा उनको खुशी खुशी कह देते हैं कि जाओ बेटा जाओ। तो यही थी गाइज ये वीडियो। अब नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे। तो तब तक के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके शेयर कर सकते हैं अगर आपके वीडियो किसी काम की आई हो तो, और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दिया जाए ताकि उनको भी ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस मिल सके। और आप मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए और एक भी वीडियो मिस ना करना चाहते हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर लीजिएगा। तो चलो गाइज, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तो गुड बाय।